हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शोभित कुमार है। मैं IRS इन्फोटेक परिवार से PMKVY के अंतर्गत हार्डवेयर का कोर्स कर रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि हार्डवेयर पर रैम को कैसे इंस्टॉल करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा मदरबोर्ड है और ये रैम है। इसे हम रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। इसे हम टेम्परेरी मेमोरी भी कहते हैं। जब तक कंप्यूटर में पावर रहती है तब तक इसमें डाटा सेव रहता है, और जैसे ही हमारे कंप्यूटर की पावर चली जाती है इससे डाटा इरेज हो जाता है। इसीलिए हम इसे वॉलेटाइल मेमोरी भी कहते हैं। आइए अब हम आपको बताते हैं इसे मदरबोर्ड पर इंस्टॉल कैसे करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें कट बना हुआ है। ऐसा ही कट हमारे मदरबोर्ड में भी बना हुआ है। और इसके नॉब खोल लेते हैं हम, इसको ऐसे रखते हैं और हल्का सा प्रेस करते हैं। आप देख सकते हैं हमारी रैम लग चुकी है। अब आइए बताते हैं इसे निकालते कैसे हैं। ये कट्स बने हुए हैं, इन्हें प्रेस करेंगे हल्के से और हमारी रैम आ जाएगी। मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा।